वट इज सेल्स बजट? सो सी, बजट वी ऑलवेज प्रिपेयर फॉर द फ्यूचर. एज वी ऑल नो, बजट इज द एक्सपेक्टेशन, अवर एस्टिमेशन अबाउट फ्यूचर. एंड वी ऑल आर अवेयर दैट देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ बजट, लाइक कैश बजट, सेल्स बजट, प्रोडक्शन बजट, फ्लेक्सिबल, फिक्स बजट. देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ बजट. सो इन सेल्स बजट वॉट वी डू, इन सेल्स बजट वी प्रिपेयर द एस्टिमेट ऑफ द एक्सपेक्टेड सेल्स फॉर द बजेटेड पीरियड. दिस बजेटेड पीरियड मे बी ऑफ 3 मंथ, 6 मंथ और 1 ईयर. से फॉर एग्जाम्पल, इफ इट इज ऑफ 1 ईयर, देन फॉर द कमिंग नेक्स्ट 12 मंथ वी विल एस्टिमेट वॉट विल बी अवर एक्सपेक्टेड सेल्स. Now this budget is prepared, sales budget is prepared based on the previous experience and some estimation about future activities. If we are in the business activity since many years, we must be aware that in different months, what is the sales? So based on our past data, based on our experience, and based on some future estimates, we are preparing this sales budget. So sales budget is an estimate of the expected sales during the budget period. Here we are only the estimating that this would be the number of unit which will be sold in a particular month. A sales budget is known as nerve center or backbone of the enterprise, because sales generate revenue. And revenue from the sale of good is the main source of income for any business activity. So it is the backbone of any enterprise. The degree of accuracy with which sales are estimated will determine the practicability of operating budgets. Based on your sales budget, you have to prepare the production budget, because whatever will be your estimation of sales, that will help you to fix your production targets. So sales budget is the starting point on which other budgets are also based. Now, which are the factors which are taken into mind while preparing the sales budget? So some of the factors are discussed here. I will just talk on the main titles. See, the first thing is given here, past sales figures. Sales budget we prepare based on our past sales. We must be having the sales data of the previous years and the different months. So based on that, we estimate the future sales. Second thing which is kept in mind while preparing the sales budget is the assessment and report by the salesman. We all are aware that the salesmen are the people who are really involved in selling the goods, in achieving the sales target. So they have also some estimation, expectation, and they have also made some assessment and reports. So based on their report, also sales budgets are prepared. Because they are the people who are really dealing with the customers. Now here you can see the format of sales budget is given. In the sales budget, we estimate sales for the different month. And if we have so many products, then this column would be like this for product 1, product 2, product 3, like this. If it is only for one product, then it will be only for month and product 1. If you are having so many products, then keeping in mind different types of product, this budget will be bigger. So you have to take different months, and for the different product, you have to write the quantity to be sold and the value. When you multiply the quantity with the price, you will get the value. So in this way, simply,
in a simple way, you can prepare the sales budget, sales target. One more point which is kept in mind is the availability of the raw material. Because for selling the goods, we must have production, and production depends upon availability of the raw material. Next is seasonal fluctuations. In a different seasons, quantity of goods sold may change, may vary. So keeping in mind seasonal factors, some estimates may be changed for a particular month. Say for example, if Diwali is coming, then definitely sales of some items are very high. So such seasonal factors also kept in mind while preparing the sales budget. Availability of finance is also kept in mind while preparing the sales budget, because we may have the high target of sales, but for that we need production, we need raw material, we have to pay to laborers, we have to pay the wages, and for all that finance should be available. So finance is also kept in mind while preparing the sales budget. And the last is the plant capacity. You may be having the high target of sales, high target of production, but you have to also keep in mind the production capacity of your units, your plants and machines. If you are having only one or two machines, and if they are manufacturing, say for example, only 1 lakh unit per month, so if you have two machines, then you can produce maximum 2 lakh units. So your sales budget should be also kept in mind, should be also prepared keeping in mind the capacity of your plant and machinery. So these are the some factors which are kept in mind while preparing the sales budget. I'm not going to ask this question in an exam, but I just discuss with you that how sales budget is prepared. Now, let us take one exercise and try to understand how practically sales budget is prepared. So one exercise is given here. Exercise may come in your exam, and it is very simple. Mr. Atulya manufactures two types of toys, Raja and Rani, and sells them into cities Agra and Bombay markets. So they have two products. These are the toy products, Raja and Rani. These are the name of the product. And two cities, Agra and Bombay. The following information is made available for the current year. See, for two market, for Agra city and for Bombay city, and for the two product, Raja and Rani, their budgeted sales is given and their actual sales is given. Budgeted means the target. If we talk about Agra, then the product Raja actual sales is 500 units, 8 rupees 9. And the budgeted sales is 400 units, targeted sales. This was of current year. Budget was of 400, but the actual sales was of 500. Similarly, for Rani also, budgeted is 300, actual is 200. So you can see in both the product, budget and actual is different. Same way for Bombay also, for two toys, Raja and Rani, they have budgeted sales and the actual sales of the current year. See, budget we are preparing not for the current year. We are preparing for the coming years, for the coming months. Okay. So this is the information of the current year. Market study revealed that toy Raja is popular as it is under price. ये जो राजा नाम का टॉय है उसकी 9 रुपीज प्राइस है, इसलिए उसकी सेल्स ज्यादा हो रही है. इट इज ऑब्जर्व दैट इफ इट्स प्राइस इज इंक्रीज बाय ₹1, इट विल फाइंड अ रेडीमेड मार्केट. अगर आप 1 रुपया बढ़ा देते हो, 9 से 10 कर देते हो, तो भी उसका मार्केट होगा, सेल्स होगा. ऑन द अदर हैंड, रानी इज ओवर प्राइस.
रानी नाम का प्रोडक्ट है, आप देख सकते हो उसका 21 रुपीज प्राइस है, इट इज ओवर प्राइस एंड मार्केट कुड ऑब्जर्व मोर सेल्स इफ इट्स सेल्स प्राइस इज रिड्यूस टू 20। अगर आप उसमें 1 रुपया कम कर देते हो तो उसका सेल्स बढ़ने के चांसेस है। दिस इज देयर एस्टिमेशन। द मैनेजमेंट हैज अग्रीड टू गिव इफेक्ट टू द अबव प्राइस चेंज। और मैनेजमेंट ने ये डिसाइड कर लिया है कि अब 9 रुपीज से 10 रुपीज कर देना है राजा प्रोडक्ट का, और रानी प्रोडक्ट का 21 से 20 कर देना है, वो उन्होंने फाइनलाइज कर दिया है। ओके, सो दिस इज इंफॉर्मेशन। सम मोर इंफॉर्मेशन इज ऑल्सो गिवन ऑन द अबो बेसिस। द फॉलोइंग एस्टिमेट्स हैव बीन प्रिपेयर्ड बाय द सेल्स मैनेजर। ये जो प्राइस कम करेंगे और कुछ प्राइस बढ़ाएंगे तो उससे मार्केट पे क्या इफेक्ट होगा सेल्स का, उसका एस्टिमेशन दिया है। राजा प्रोडक्ट के बारे में और रानी प्रोडक्ट के बारे में, व्हाट परसेंटेज देयर विल बी इंक्रीज इन सेल्स। तो आगरा के मार्केट में 10% से इंक्रीज होगा राजा और रानी का, 10 और 20%, और बॉम्बे मार्केट में 5% और 10% से इंक्रीज होगा। सो दिस इज देयर एस्टिमेशन इन बोथ द मार्केट ऑफ इंक्रीज इन सेल्स बिकॉज ऑफ रिडक्शन इन द प्राइस एंड इंक्रीज इन द प्राइस, और वी कैन से बिकॉज ऑफ चेंज इन द प्राइस। विद द हेल्प ऑफ एन इंटेंसिव एडवर्टाइजमेंट कैंपेन द फॉलोइंग एडिशनल सेल्स अबोव द एस्टिमेटेड सेल्स ऑफ सेल्स मैनेजर आर पॉसिबल, ऑफ सेल्स मैनेजर आर पॉसिबल। तो सेल्स मैनेजर ने एडिशनल सेल भी एक्सपेक्ट किया है कि एडवर्टाइजमेंट का कैंपेन हम चलाएंगे तो ये जो ऊपर आपको एस्टिमेशन दिया है वो तो होगा ही, प्लस एडिशनल सेल्स होने के चांसेस है राजा और रानी प्रोडक्ट के आगरा में और बॉम्बे में 60-40 यूनिट्स ज्यादा और 70-50 यूनिट्स ज्यादा होने के चांसेस हैं। यू आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर अ बजट फॉर सेल्स इनकॉर्पोरेटिंग द अबो एस्टिमेट्स। तो ये सारे एस्टिमेट्स आपको दिए हैं, आपको एक्चुअल सेल्स की फिगर दिया है इस करंट ईयर का, बजट उनका दिया हुआ है, प्राइस में क्या चेंज होना है वो बताया है, और आपको बोला है कि आपको सेल्स बजट बनाना है। सो नाउ वी आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड हाउ द सेल्स बजट आर प्रिपेयर्ड। तो सबसे पहले तो बजेटेड सेल्स की बात कर लेते हैं, एक वर्किंग हम समझ लेते हैं, बाद में आगे करेंगे। तो देखो हमारे पास दो प्रोडक्ट हैं और दो सिटी है। सबसे पहले आगरा की बात करते हैं, अभी बॉम्बे की बात नहीं करेंगे, हम आगरा की बात करेंगे और राजा और रानी दो प्रोडक्ट की डिस्कशन हम करेंगे। तो बजेटेड सेल्स फॉर आगरा, राजा एंड रानी, दिस आर द टू प्रोडक्ट, यूनिट समय दिए है। अच्छा, उनका बजेटेड सेल्स दोनों का है, राजा का 400, रानी का 300, बजेटेड सेल्स देख लेते हैं क्वेश्चन में आपको कहां दिया है। तो आगरा की बात करेंगे, बजेटेड सेल्स दिया है 400 और 300 यूनिट, यू कैन सी हियर 400 at ₹9 एंड रानी का 300 at ₹21, ये बजेटेड सेल्स है आगरा की बात कर रहे हैं। तो पहले आपने वो लिख दिया ये बजेट है। अच्छा, इंक्रीज का एक्सपेक्टेशन है, करंट ईयर का बजेट है हमने लिख दिया, अब नेक्स्ट ईयर कितना इंक्रीज होने वाला है, तो राजा में 10% और रानी में 20% का इंक्रीज जो एक्सपेक्ट किया था, जो यहाँ पे आपको दिया हुआ है परसेंटेज इंक्रीज इन सेल्स, आगरा की बात कर रहे हैं तो आगरा में 10% और 20% राजा और रानी में रिस्पेक्टिवली इंक्रीज होगा, तो वो हम उसमें ऐड कर देंगे। तो 400 का 10% 40, 300 का 20% 60, तो ये हमारा हो जाता है 440 और 360, ये आगरा की बात चल रही है। अच्छा, हमने वो भी देखा कि एडवर्टाइजमेंट कैंपेन से भी कुछ बढ़ेगा आगरा में सेल्स, राजा का 60 यूनिट से बढ़ने वाला है और रानी का 40 यूनिट से सेल्स बढ़ने वाला है, तो ये भी हम ऐड कर देंगे तो हमें एक्चुअल बजेटेड सेल्स मिल जाएगा। तो इंक्रीज ड्यू टू एडवर्टाइजमेंट 60 और 40, तो राजा का प्रोडक्ट का एस्टिमेटेड हो गया 500 और रानी का 400, ये आपका बजेटेड सेल्स हो गया दोनों प्रोडक्ट का फॉर द कमिंग ईयर। सेम वे इसी तरह से आप बॉम्बे के लिए भी काउंट कर सकते हो, उसमें भी उसी तरह से बजेटेड लेना है जो आपको क्वेश्चन में दिया है 600 और 500, उसमें आप परसेंटेज इंक्रीज ऐड कर दोगे नेक्स्ट ईयर का 5% और 10% दिया है क्वेश्चन में, तो 600 का 5% 30, 500 का 10% 50, तो हो गया 630 और 550,
और जो एडवर्टाइजमेंट की वजह से बढ़ने वाला है वो भी ऐड कर दो 70 और 50। जो क्वेश्चन में रेडीमेड दिया है तो उसका बजटेड सेल बॉम्बे का मिल गया 700 और 600। तो ये आप माइंड में रखना, आगरा का हो गया 500 और 400 और बॉम्बे का हो गया 700 और 600। दिस इज द एस्टिमेटेड सेल्स, बजेटेड सेल्स फॉर द कमिंग ईयर। तो हमने बजेटेड सेल्स पहले एस्टिमेट कर लिया है। अब सेल्स बजट आपको बताते हैं किस तरीके से बन रहा है। अब यहां पे आपको कहीं पे भी मंथ नहीं दिख रहे हैं। तो देखो यहां पे इस क्वेश्चन में हमें इंफॉर्मेशन दी है ईयर वाइज, करंट ईयर की इंफॉर्मेशन है और नेक्स्ट ईयर की। तो सेल्स बजट टारगेट दे देना है, सिटी के नाम लिख दिए हमने, एरिया आगरा एंड बॉम्बे, दोनों में दो प्रोडक्ट सेल होगी, राजा और रानी टोटल, राजा एंड रानी टोटल ये लिख देना है। फिर आपको एक कॉलम बनाना है बजट फॉर द करंट ईयर, देन द एक्चुअल सेल्स और बजट फॉर द फ्यूचर पीरियड दैट इज नेक्स्ट ईयर। करंट ईयर का बजट आपको दे दिया है, एक्चुअल सेल्स भी आपको दे दिया है। तो फिर से आगरा की बात करते हैं, राजा और रानी का बजट ऑफ द करंट ईयर 400 और 300 क्वेश्चन में दिया हुआ है। इरा बजेटेड सेल्स करंट ईयर का देखो 400 और 300 9 और 21 की प्राइस है। उसी तरीके से बॉम्बे का भी दिया है 600 और 500। तो ये बजेटेड सेल्स के डेटा पहले आप ले लेते हो और उसकी जो प्राइस दी उससे मल्टीप्लाई कर दोगे। तो हमने आगरा का ले लिया बजेटेड सेल यूनिट्स, बॉम्बे का ले लिया बजेटेड सेल्स यूनिट और उसकी जो प्राइस दिया है हमको करंट ईयर की 9 और 21, 9 और 21 उसे मल्टीप्लाई कर दो तो आपको उसकी वैल्यू मिल जाएगी 3600, 6300 टोटल हो जाएगा 9900 रुपीज। बॉम्बे में हो जाएगा 5400 एंड 10500, तो 15900। ओके, ये हो गया हमारा बजेटेड। अब इसका टोटल भी नीचे दिया हुआ है, टोटल आपको दिया है। अगर खाली हम राजा प्रोडक्ट की बात करें तो राजा का 400 और 600 हो गए 1000 हो जाएगा, रानी की बात करें तो 300 और 500 800 हो जाएगा। तो टोटल यूनिट्स 1800 यूनिट होगा, टोटल सेल्स दोनों मार्केट में। वैल्यू की बात करें तो राजा का 3600 और 5400, तो ये कुल मिला के हो जाएगा आपका 9000। रानी की बात करें तो 6300 और 10500, तो ये हो जाएगा आपका 16800, दोनों का टोटल हो जाएगा 25800। ये बजेटेड सेल्स ऑफ द करंट ईयर ओल्ड प्राइस से आपको बता दिया। ओके, अब अभी तक जो मैंने आपको बताया उसमें कोई डाउट हो तो आप मुझे पूछ सकते हो, तो मैं आगे बढ़ू। एनी डाउट टिल नाउ? बजेटेड सेल्स ऑफ द करंट ईयर, इज देयर एनी डाउट? ओके, थैंक यू। अब हम एक्चुअल सेल्स की बात करते हैं। एक्चुअल सेल्स के डेटा हमको क्वेश्चन में दिए हुए हैं, हमने एक्चुअल सेल्स कितना किया दोनों मार्केट में, तो ये रहा 500 और 200, 700 और 400, प्राइस भी आपको दिया है 921, 921, 500, 200, 700 और 400। तो उसी तरीके से आप एक्चुअल सेल्स का डेटा लिख सकते हो, एक्चुअल सेल्स यूनिट्स प्राइस एंड वैल्यू 500, 200, 700 और 400, 9 और 21 से मल्टीप्लाई कर दो आपको उसकी वैल्यू मिल जाएगी और उसका जो टोटल करना है जो मैंने आपको बताया वो। तो बजेटेड फॉर द करंट ईयर एन एक्चुअल सेल्स ऑफ द करंट ईयर, ये आपका करंट ईयर का आपने बनाया सेल्स बजट। अब जो मेन चीज है वो है लास्ट वाला बजट फॉर द नेक्स्ट ईयर। तो उसके लिए यूनिट्स कहाँ से लाने हैं, तो हमने अभी वर्किंग किया था आगरा का और बॉम्बे का। देखो यहाँ पे 500 और 400 बोला है आगरा में और बॉम्बे में 700 और 600, तो वो वर्किंग हमने अभी किया था, आगरा का 500 और 400 और बॉम्बे का 700 और 600। ये आपने जो बजेटेड सेल्स बनाया यूनिट्स में यहां से वर्किंग से उठाना है और वो फिगर्स वहां लिखनी है।
तो बजेटेड के लिए आपको 500 और 400 वर्किंग से मिला, 700 और 600 वर्किंग से मिला। अब प्राइस, तो हमने डिसीजन ऐसा लिया कि राजा की जो प्राइस है 9 से 10 कर देनी है, 1 रुपया बढ़ा देना है, और रानी की प्राइस 1 रुपया कम कर देनी है, 21 से 20। तो वो प्राइस आपको बता दी गई है। तो अब नेक्स्ट ईयर का आपका कितना सेल्स होने का चांसेस है, तो मल्टीप्लाई कर दोगे तो 5,000 एंड 8,000, तो 13,000 का आगरा के मार्केट में सेल्स होने का टारगेट है, और बॉम्बे के मार्केट में उसी तरीके से 19,000 का सेल्स होने का टारगेट है। कुल मिला के दोनों मार्केट में आपका 32,000 का सेल्स होने का टारगेट है। सो दिस इज ए सेल्स बजट एंड हियर वी हैव टेकन फॉर वन पर्टिकुलर ईयर। नेक्स्ट ईयर का हमने बजट बनाया करंट ईयर को कंसीडर करके। सिमिलरली आप मंथली बजट भी बना सकते हो सेल्स का, इसी तरीके से वर्किंग होगा उसमें, जिसमें आपको करंट मंथ के डेटा दिया होगे और आपको नेक्स्ट मंथ के डेटा जो भी दिया है उसका वर्किंग करके हर महीने का बजट बनाते जाना, जो बहुत लंबा लॉन्ग हो जाएगा। ओके, सो दिस इज अबाउट सेल्स बजट, हाउ इट इज प्रिपेयर। इज देयर एनी डाउट इन दिस क्वेश्चन? किसी को कोई डाउट है? ओके, सो दिस इज अबाउट सेल्स बजट। नाउ वी आर शिफ्टिंग टुवर्ड्स द नेक्स्ट बजट एंड दैट इज प्रोडक्शन बजट। So now we are shifting towards the next budget, and that is the production budget. And production budget totally depends upon the sales budget, because how many units you are going to manufacture in the coming months or the coming year, that will totally depend upon your sales target, that is sales budget. So first of all, let us read some theoretical portion. It is just for the introduction, knowledge purpose. I am not going to ask any theory. The production budget is okay. I am not going to ask any theory. That doesn't mean in the examination you will not get theory question. In examination, your question paper will be set 50% is practical and 50% is theory. Whatever is given in the assignment, that will be asked. So if any theoretical question is given, so if any theoretical question is given in the assignment, that you have to prepare. Okay. The production budget is prepared in relation to sales budget. Whatever is to be sold should be produced in time so that it is delivered to the customer. So अगर आपका सेल्स बजट बन गया है तो फिर उसके हिसाब से आपको प्रोडक्शन का भी बजट बनाना पड़ेगा, क्योंकि आपको आपका टारगेट है कि इतना सेल्स करना है। इट इज अ फोरकास्ट, दैट मीन्स इट इज द एस्टिमेशन ऑफ द प्रोडक्शन फॉर द बजेटेड पीरियड। प्रोडक्शन बजट इज अ prepared for the number of units to be produced and also for the cost to be incurred on material, labor, factory overhead. Because when we are talking about production, then it involves different types of direct and indirect costs. So those things are also involved in this. Two important points are involved in the preparation of production budget.
व्हाट इज टू बी प्रोड्यूस, मतलब कौन सा प्रोडक्ट बनाना है. इफ यू आर हैविंग सो मेनी प्रोडक्ट देन यू हैव टू डिसाइड व्हिच प्रोडक्ट टू प्रोड्यूस एंड व्हेन इट इज टू बी प्रोड्यूस. सो इट इज अबाउट टाइमिंग दैट ड्यूरिंग व्हिच मंथ वी हैव टू प्रोड्यूस. द प्रिपरेशन ऑफ प्रोडक्शन बजट इन्वॉल्व द फॉलोइंग स्टेजेस. सबसे पहले तो आपको प्रोडक्शन प्लानिंग कर देना है. अ प्रोडक्शन प्लानिंग शेड्यूल इज एसेंशियल फॉर प्रिपरेशन ऑफ द प्रोडक्शन बजट. द नंबर ऑफ फिजिकल यूनिट टू बी प्रोड्यूस इज डिटरमाइंड. द यूटिलाइजेशन ऑफ ऑप्टिमम प्लांट कैपेसिटी एंड अवॉइडेंस ऑफ बॉटलनेक, दैट मीन्स द एनी प्रॉब्लम ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ मटेरियल और लेबर एटसेट्रा इज कंसिडर व्हाइल प्रिपेयरिंग द प्रोडक्शन प्लान. तो सबसे पहले प्लानिंग कर देना है कि किस मंथ में कितना यूनिट बनाना है. कंसिडरेशन ऑफ प्लांट कैपेसिटी. आप प्रोडक्शन कर रहे हो डेफिनेटली आपको प्लांट मशीनरी की जरूरत पड़ेगी, तो आपके प्लांट और मशीन की जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है उसको ध्यान में रख के आप प्रोडक्शन बजट बनाओगे. स्टॉक और क्वांटिटी टू बी हेल्ड. आप सबको पता होगा कि जो भी प्रोडक्शन होता है वो सारा का सारा सेल नहीं हो जाता है. कुछ यूनिट हमारे पास पड़े रहते हैं जिसे हम क्लोजिंग स्टॉक बोलते हैं, जो नेक्स्ट ईयर का नेक्स्ट मंथ का ओपनिंग हो जाता है. तो क्लोजिंग स्टॉक और ओपनिंग स्टॉक को भी कंसीडर करने के बाद प्रोडक्शन कितना करना है वो डिसाइड होता है. सो यू विल कीप इन माइंड यूनिट्स अवेलेबल ऑल्सो एंड यू विल ऑल्सो कीप इन माइंड योर सेल्स टारगेट. सो दीज आर द थिंग्स विच यू हैव टू कीप इन माइंड वाइल प्रिपेयरिंग द प्रोडक्शन बजट. बहुत सिंपल सा यहाँ पे प्रोडक्शन बजट का एक फॉर्मेट दिया है जिसमें आप देख सकते हो मंथ वाइज आपको दिया है. सबसे पहले आपको ध्यान में लेना है कि आपको कितना यूनिट चाहिए, यूनिट्स रिक्वायर्ड फॉर सेल. इन दैट यू हैव टू ऐड क्लोजिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड्स. टोटल यूनिट्स रिक्वायर्ड यू विल गेट फ्रॉम दैट यू हैव टू माइनस ओपनिंग स्टॉक ऑफ फिनिश गुड विच इज ऑलरेडी अवेलेबल विथ अस, और उससे आपको पता चलेगा यूनिट्स टू बी प्रोड्यूस. ये कैसे होगा अभी आपको एक्सरसाइज में समझ में आ जाएगा. इट इज नॉट टू हार्ड. Let us see one exercise and try to understand this. Prepare a production budget for each month and a summarized production cost budget for the 6 months starting for the period ending on 31st December 2003 from the following data for the product X. तो आपको 31 दिसंबर तक का प्रोडक्शन बजट बनाना है और प्रोडक्शन कॉस्ट बजट बनाना है. प्रोडक्शन कॉस्ट में वो मटेरियल, लेबर और ओवरहेड की सारी कॉस्ट हम कंसीडर करेंगे. बहुत सिंपल है, वह आपको समझ में आ जाएगा. अभी सबसे पहले इंपॉर्टेंट है प्रोडक्शन बजट. हमारी प्रोडक्ट एक ही है, उसका नाम एक्स प्रोडक्ट है. नाउ यू आर गिवन द इंफॉर्मेशन ओनली फॉर द 6 मंथ because we have to prepare production budget for the coming 6 months. The units to be sold for different month are as follow. So sales ka target aapko diya hai first mein, kyunki sales ka target hoga uske hisab se aap production ka target set karoge. To July month ka aapko target diya hai 1100 unit, August ka 1100, September mein 1700, October mein 1900, aur is tarike se aapko 7 month ka data diya hua hai. 7 मंथ के डेटा दिए, हमें बनाना है 6 मंथ का. कुछ डेटा इसलिए हमें ज्यादा दिए होते हैं ताकि हमें उसकी जरूरत पड़ती है, क्योंकि बिकॉज सम अवर एस्टिमेशंस आर बेस्ड ऑन द प्रीवियस मंथ एंड द कमिंग मंथ, सो दे आर गिविंग सम मोर इंफॉर्मेशन. आपको आपका पीरियड ध्यान में रखना है. तो यू आर गिवन द सेल्स टारगेट. दिस इज द फर्स्ट थिंग जो हमें प्रोडक्शन का टारगेट डिसाइड करने में हेल्प करेगी. सेकंड इंफॉर्मेशन आपको बताया है, देयर विल बी नो वर्क इन प्रोग्रेस, मतलब इनकम्प्लीट कोई आउटपुट नहीं होगा. तो ये एक हमारा क्वेश्चन इजी बन जाता है कि वर्क इन प्रोग्रेस नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं. फिनिश यूनिट्स इक्वल टू हाफ द सेल्स फॉर द नेक्स्ट मंथ विल बी इन स्टॉक एट द एंड ऑफ ईच मंथ.
देखो क्या बोला है, जो भी फिनिश गुड होगा नेक्स्ट मंथ का जो सेल्स होगा उसका हाफ मंथ हाफ वो हमारा क्लोजिंग स्टॉक होगा। तो जैसे कि अभी मंथ चल रहा है जून, तो जून मंथ का क्लोजिंग स्टॉक कितना होगा? तो जून मंथ का क्लोजिंग स्टॉक होगा जुलाई मंथ का जो सेल्स होने वाला है उसका हाफ। तो फिनिश यूनिट्स इक्वल टू हाफ द सेल्स फॉर द नेक्स्ट मंथ विल बी इन स्टॉक एट द एंड ऑफ ईच मंथ। तो नेक्स्ट मंथ में जो भी आपका सेल्स है उसका हाफ आपका करंट मंथ का क्लोजिंग स्टॉक होगा, ऐसा आपको बताया है। बहुत सिंपल सी चीज है, नेक्स्ट मंथ का जो भी सेल्स होगा उसका हाफ सेल्स आपको करंट मंथ का क्लोजिंग स्टॉक कंसीडर करना है, जो अभी क्वेश्चन में हम देखेंगे। बजेटेड प्रोडक्शन एंड प्रोडक्शन कॉस्ट फॉर द ईयर एंडिंग 31 दिसंबर 3 आर एज फॉलो। अब बजेटेड प्रोडक्शन दिया है कि कितना प्रोडक्शन का बजेट है, तो प्रोडक्शन का यूनिट 22,000 यूनिट प्रोड्यूस करना है। डायरेक्ट मटेरियल का पर यूनिट कॉस्ट 10 रुपया है, डायरेक्ट वेजिस का 4 रुपया कॉस्ट है, और फैक्ट्री ओवरहेड टू प्रोडक्ट 88,000 टोटल दिया हुआ है, जो हम हमारे हिसाब से कंसिडर करेंगे। टोटल फैक्ट्री का ओवरहेड जो फैक्ट्री के जो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है वो 88,000 रुपीज है, हमें हमारे प्रोडक्ट के हिसाब से उसको लेना है। सो दिस इज इंफॉर्मेशन अबाउट सेल्स फिनिश स्टॉक एंड बजेटेड प्रोडक्शन। अब इसके ऊपर से हम प्रोडक्शन बजेट बना रहे हैं 6 मंथ का। देखो एंड होगा दिसंबर में, तो 6 मंथ हमें लेना है, तो डेफिनेटली जुलाई से स्टार्ट होगा, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर एंड दिसंबर, 6 महीने का हमें बनाना है। तो आपने टाइटल दे दिया प्रोडक्शन बजट फ्रॉम जुलाई टू दिसंबर, मंथ लिख देना है आपको जो मंथ आपने कंसिडर किए है मंथ। अच्छा यहाँ पे 2000 गलती से प्रिंट हुआ है, यहाँ पे 2003 आना चाहिए। तो जुलाई से स्टार्ट किया, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर और दिसंबर पहले मंथ लिख दो। अब हमें कितना प्रोडक्शन करना है, तो उसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि हमारे पास ओपनिंग स्टॉक कितना पड़ा है, हमारे पास क्लोजिंग स्टॉक कितना है, वो सारी चीजें ध्यान में रखनी पड़ेगी। तो अब पहले बात करते हैं हम ओपनिंग स्टॉक की, बाद में उसमें हम सेल्स लेंगे, और क्लोजिंग स्टॉक कितना होगा वो कंसीडर करेंगे और इस हिसाब से डिसाइड करेंगे प्रोडक्शन कितना करना है। नीचे आपको प्रोडक्शन का एक फॉर्मूला दिया हुआ है, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, देख लो इसको एक बार। हाउ मेनी यूनिट विल बी प्रोड्यूस दैट विल बी डिसाइडेड बाय सेल्स प्लस आपका क्लोजिंग स्टॉक माइनस ओपनिंग स्टॉक, सेल्स प्लस क्लोजिंग स्टॉक माइनस ओपनिंग स्टॉक। जैसे कि मुझे 10,000 यूनिट का सेल करना है, तो सेल्स 10,000 यूनिट, उस मंथ का मेरा क्लोजिंग स्टॉक मान लो 2,000 यूनिट है, तो 10 और 2 12,000 हो गया, और ओपनिंग स्टॉक मेरे पास 3,000 यूनिट पड़ा था, तो मुझे 12,000 यूनिट चाहिए, 10,000 का सेल्स करना है, 2,000 क्लोजिंग स्टॉक में पड़ा रहेगा तो 12,000 यूनिट चाहिए, और ओपनिंग मेरा 3,000 था तो मुझे बनाना कितना पड़ेगा 9,000। तो 10 + 2 = 12 -3, तो 9,000 यूनिट प्रोड्यूस करना पड़ेगा। बहुत सिंपल है, जो सेल्स करना है वो चाहिए आपको, जो क्लोजिंग स्टॉक आपके पास पड़ा रहेगा वो चाहिए आपको, ये दो आपकी रिक्वायरमेंट है, उसमें से ओपनिंग माइनस कर दो क्योंकि ओपनिंग स्टॉक बना हुआ पड़ा है, तो जो बचेगा वो आपको प्रोड्यूस करना है उस मंथ में। तो यहाँ पे ऊपर जो आपको सेल्स दिया है, सेल्स उसमें आप क्लोजिंग स्टॉक को ऐड करोगे और ओपनिंग को माइनस कर दोगे, तो आपको मिल जाएगा आपका प्रोडक्शन। सो आपको सेल्स के अंदर क्लोजिंग स्टॉक प्लस करना है, ओपनिंग माइनस करना है, तो आपको प्रोडक्शन कितना यूनिट का करना है पर्टिकुलर मंथ में वो मिलेगा। अच्छा हमारी मीटिंग 1 मिनट में खत्म होने वाली है, तो